अगर ये कफ सिरप आपके घर में दिखे तो आप तुरंत इसे बाहर फेंक दीजिए, क्योंकि इसकी वजह से 3 बच्चों की राजस्थान में जान जा चुकी है और ये नंबर शायद आगे भी बढ़ेगा। और जब बच्चों के पेरेंट्स डॉक्टर के पास पहुंचे जिन्होंने ये कफ सिरप लिख के दी थी, तो उस डॉक्टर ने उन्हें सेटिस्फाई करने के लिए इस कफ सिरप को पी के दिखाया और 8 घंटे बाद वो अपनी गाड़ी में बेहोश मिला। और हमारे देश में करप्शन इतने पीक पर है कि ये दवा 40 बार टेस्ट में फेल हुई फिर भी मार्केट में डिस्ट्रीब्यूट हो गई। लगभग 1.5 लाख बोतल मार्केट में डिस्ट्रीब्यूट हो चुकी हैं, जो आगे चल के शायद और बच्चों को भी दी जा सकती हैं। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप थोड़ा अवेयर रहें और इस दवा को जहां भी देखें तुरंत वहां से हटा दें।